ये मैंने खड़े मसाले ले लिए। इसमें तेज पत्ता है, जावित्री है, इलायची है, छोटी इलायची है, बड़ी इलायची है, लौंग है और जीरा है। और ये ले लिया है लहसुन और सब मिक्स कर देंगे अभी। तेज पत्ता और ये हटा देंगे, दालचीनी, और सिर्फ ये चीज़ें ग्राइंड कर लेंगे। जीरा डाल देंगे, और हमने इसमें डाल दिया चिकन मसाला। अब हमने इसमें चिकन डाल दिया है। चिकन डाल के नमक डाल देंगे।